मन इच्छा मिलबनी कफ सिरप। डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन बिना कफ सिरप मना। बदलिला ड्रग्स रूल्स कड़ा हैला नियम। निशाखोर और बेपरुआ व्यवहार उपरे केन्द्रर बड़ चेक। आउ बिना प्रेस्क्रिप्शन रे औषध दुकान रु मन इच्छा किणी हेबनी कफ सिरप। कफ सिरप हेउ किंबा जेकोसी तरल सिरप जातीय औषध एणिकी सीधा सड़ख आउ मिलिब नाही। डाक्तर वैध प्रेस्क्रिप्शन देखाइले ही औषध दुकानी आपणଙ୍କୁ सिरप देबे। एने केंद्र सरकार पक्षरु जारी होईछि नुआ नियम। ड्रग्स रूल्स 1945 रे बड़ संशोधन करी ड्रग्स नियम 2026 आनिछंती केंद्र सरकार। गत जून 9 रे एने सरकारी गेजेट मध्य प्रकाश पाइछि। नुआ संशोधन अनुसार ड्रग्स रूल्स 1945 रो शेड्यूल के रु सिरप शब्द को संपूर्ण हटाई दिया जाइछि। पूर्वरु शेड्यूल के रे थिबा औषध गुडी को केतेक नियम रु रिहाती मिलुथिला, हेले एबे सिरप को एही तालिका रु बाद दिया जाइथिबारु या उपरे समस्त कड़ा नियमावली लागू हेबो। आ बर्तमान जेहेतु गवर्नमेंट के कंट्रोल करदेला तेणु आम भी से अनुसार इंस्ट्रक्शन आम मेम्बर को देदेबू जे बिना प्रेस्क्रिप्शन कहीं बिकनी। थंडा पाई नॉर्मली कई डाक्तर पाक जाती औषध दुकानी पाक जाती से दुटा बटिका थंडा बटिका और कफ सिरप गोटे दे दिए ये कथा। बर्तमान डाक्तर पाक जी प्रेस्क्रिप्शन नहीं आसवे आ कौन अल्टीमेटली कफ सिरप बिक्री ओडिशा रे कमिज कौन। नुआ निर्देशनामार मुख्य कथा जड़े पंजीकृत डाक्तर वैध प्रेस्क्रिप्शन बाध्यतामूलक। कफ सिरप समेत पूर्वर बिना प्रेस्क्रिप्शन रे मिलुथिबा समस्त सिरप पई यह लागू। ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड सह आलोचना पर निया जाइछि निष्पत्ति। किंतु प्रश्न उठुछि कहीं सरकार को एभली कठोर निष्पत्ति नेबाकू पड़िला। स्वास्थ्य विशेषज्ञ मतरे बहु वर्ष धरी लोके बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कफ सिरप किणी यार अपव्यवहार करुथिले। विशेषकर कफ सिरप को निशा भाव व्यवहार करने एवं डाक्तर परामर्श बिना पिलामानंकु मन इच्छा सिरप खुआइबा भली घटना बढ़िबारे लागिथिला। या सहित विगत दिन में दूषित और निम्नमानर कफ सिरप जनित केतेक अप्रीतिकर घटना सामना को आसिबा परे सरकार फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में नियामक व्यवस्था को अधिक सख्त करिसेंती। इन जनरल बहुत अच्छा रूल है और ये बहुत साल पहले आ जाना चाहिए था। दूसरी प्रॉब्लम है इन रूल्स की। इन रूल्स में अप्लाई कौन करेगा? प्रॉब्लम तो अभी भी वही की वही है। आप निकाल रहे हैं, गैजेट्स निकाल रहे हैं कि नहीं होना चाहिए, आपकी नोटिफिकेशंस हो रही है। सबसे डिफिकल्ट रूल है रूरल एरियाज में, इसको आप कैसे अप्लाई करोगे? एही नियम लागू करिबा पूर्वरु गत डिसेंबर 29 2025 रे एक चिठा विज्ञप्ति जारी करा जाई जनसाधारण और संश्लिष्ट पक्षों ठारू आपत्ति और परामर्श मगा जाइथिला। शेषरे ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड रो समस्त मतामत को विचार को नहीं केंद्र सरकार एही चूड़ांत नियम प्रणयन करिछन्ति। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्गस न्यूज।